हेलो माय यूट्यूब फैमिली। तो कैसे हैं आप लोग। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं एक्वाग्रांड वाटर प्यूरीफायर है। सर का कहना था मशीन बंद है, तो मैं आया प्रॉपर चेक किया तो एसएमपीएस का इशू था, तो मैंने एसएमपीएस चेंज करके दे दिया। तो अभी मशीन कंटिन्यू चालू है। अभी आप लोग देख रहे हैं जैसा यहाँ पे पीपी भी सर्विस का टाइम हो गया था, तो मैंने पीपी भी चेंज करके दे दिया। पीपी का कंडीशन आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे TDS 1300 का है, तो एंटी स्कैनिंग वॉल भी डाल के दिया हूँ मैं। अभी मशीन पूरा ओके है। तो मुंबई में हमारा सर्विस सेंटर है। आप में से किसी को भी सर्विस चाहिए तो इस नंबर पर संपर्क करें। धन्यवाद।